पहाड़ों से लेकर मैदान तक बारिश ने इस बार कहर ढा दिया है। हिमाचल और उत्तराखंड में भारी बारिश और भूस्खलन से 8 लोगों की मौत हो चुकी है। कई लोग घायल हैं और कुछ अब भी लापता बताए जा रहे हैं। हिमाचल सरकार ने पूरे राज्य को आपदा प्रभावित घोषित कर दिया है। पंजाब में 1988 के बाद की सबसे भीषण बाढ़ ने किसानों को परेशान कर दिया है। 3 लाख एकड़ से ज्यादा फसल पानी में डूब चुकी है। ये सिर्फ एक प्राकृतिक आपदा नहीं बल्कि हमारी तैयारियों की भी पोल खोल रहा है।